अस्सलामुअलैकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज अपना मिनी सफारी पार्क की जो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी है। सबसे पहले मैंने जो है इधर मास्टर के सोचा है कि आज मैं मास्टर गेट सबसे पहले बना लूँ। और ये भी हमारा जो है वेल्डर आ गया और उसने मास्टर गेट का काम स्टार्ट कर दिया। पहले मैं आपको अपना जो है मास्टर गेट बनते हुए दिखाता हूँ और वीडियो एंड तक लाजमी देखना। जो हमारे चैनल पर नहीं हो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना, बेल का आइकन भी दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।